बाढ़ से अब वायरल के साथ खांसी, जुकाम, बुखार ने अपने पैर फैलाने शुरू कर दिए हैं। फर्रुखाबाद में लोगों के प्लेटलेट्स भी कम हो रहे हैं। बुखार ने 7 दिनों में 5 की जिंदगियां छीन ली। गांव के सैकड़े लोग बीमार हैं। इलाज को लेकर मरीजों को इंतजार करना पड़ता है। जनपद के मोहम्मदाबाद ब्लॉक से चंद कदमों की दूरी पर तकीपुर गांव है। ये गांव मोहम्मदाबाद नगर पंचायत क्षेत्र में आता है। गांव में अधिकांश घरों में बीमारी है। इस गांव में ऐसा कोई घर नहीं जहां पर कोई बीमार ना हो। यहाँ के निवासी बताते हैं कि बुखार ने 7 दिन में 5 की जिंदगियां छीन ली। सरकार की ओर से अभी तक कोई जांच टीम गांव नहीं पहुंची, ना ही उन लोगों को दवा दी जा रही है। गांव के बीचों बीच में एक तालाब है जो गंदगी से पटा है, जिस कारण गांव में मच्छरों का साम्राज्य है। तालाब से निकलकर मच्छर गांवों को काट रहे हैं और बीमार भी लोग हो रहे हैं। इसके बावजूद भी शासन प्रशासन खामोश है। मोना ये कौन सा गांव है? तकीपुर अम्बेडकर नगर। यहाँ गांव में कितने लोग बीमार हैं और कितने लोग खत्म हो चुके हैं? कम से कम 400-500 लोग बीमार है हमारे गांव में। कितने लोग खत्म हो चुके हैं? कम से कम 3-4 लोग तो खत्म ही हो चुके हैं। तो क्या बीमारी चल रही है? यही डेंगू की, और ना दवा छिड़काओ ना कुछ। डेंगू चल रहा है। हाँ, आपके घर में कितने लोग बीमार हैं? मेरे घर में 3 लोग थे, तीनों लोग बीमार हैं। पापा भी, मम्मी भी और दीदी भी। इलाज कहाँ से करा रहे हैं? सनी डॉक्टर के यहाँ से। प्राइवेट इलाज करा रहे हैं? हाँ, कोई सरकारी टीम आई यहाँ पर गाँव में? यहाँ पे कोई टीम नहीं है सर। कोई जांच करने, दवा देने? कोई भी नहीं। सरकार की तरफ से कोई सुविधा नहीं मिल पा रही? कोई भी सुविधा नहीं है हमारे यहाँ। कोई देखने नहीं आ रहा? कोई भी देखने नहीं आ रहा सर। वीरपाल था। कौन सा गाँव है? अम्बेडकर नगर तकीपुर मोहम्मदाबाद। आपके गाँव में कितने लोग बीमार होंगे? हाँ साहब, करीबन 12 तो आदमी हुए हैं बीमार कम से कम। कितने लोग खत्म हो चुके हैं? 4-5 लोग अगर आप 2 3 दिन में खत्म हो चुके हैं। आप लोग इलाज कहाँ से करा रहे हैं? प्राइवेट साहब। सरकार की तरफ से कोई स्वास्थ्य विभाग की कोई टीम आई? एक टीम आई सर, वो गोली वोली दे गए थे, कोई ले आया कोई नहीं लाया, डर की वजह से कि दवाइयाँ असर नहीं कर रही हैं। डॉक्टर लोग प्राइवेट वाले परेशान हैं। मतलब कोई जांच वगैरह कुछ नहीं हुई? जांच वगैरह का स्लाइड खून निकाल लगा गए, आज दिन तक कोई उनकी खबर पता सर। मतलब सरकार दावे कर रही है कि जहाँ बुखार फैल रहा है लोगों की मदद की जा रही है, लोगों की दवाइयाँ टेस्टिंग कराई जा रही है। हिंद साहब कछु ना साहब, खेती अनवाड़ी साहब, गरीब आदमी सब मरे जा रहे। काम छिरिया बेची, काम बकरिया बेची, कोई कछु बेच रहे साहब, ऐसे करके इलाज कराए रहे सब। तो आप लोग मतलब ये है कि पैसा ज्यादा खर्च कर रहे हैं, प्राइवेट में ज्यादा पैसा खर्च हो रहा है। पैसा साहब जब सरकारी में हम फायदा नहीं मिल रही का आदमी मत डरे का। मतलब सरकार की तरफ से कोई सुविधा नहीं मिल पा रही? ना साहब, कोई सुविधा नहीं साहब। साहब आप देख लो साहब, आप सामने है साहब, सफाई सब नाली आली देखो सब ऐसे मच्छर मारे घूम रहे सब में। सफाई कर्मी आता है? हाँ होता है साहब, सफाई नहीं कभी कभारी आते हैं, रोज नहीं आते हैं, मान लो कभी कभारी आते हैं। कौन सा गाँव है? अम्बेडकर तकीपुर। आपके गाँव में कितने लोग बीमार हैं और कितने लोग खत्म हो चुके हैं? 4-5 से ऊपर लोग बीमार हैं यहाँ पे। कितने लोग खत्म हो चुके हैं? हो गए 4-5 लोग तो खत्म हो गए। कितने दिनों में? भी हुए 1-2 हफ्ते हो गए। यहाँ पर आप लोग इलाज कहाँ से करा रहे हैं? प्राइवेट से। प्राइवेट इलाज करा रहे जी। हैं? क्या कोई सरकारी टीम आई दवा देने, जांच करने? नहीं आई। कोई टीम नहीं आई? नहीं। कोई देखने भी नहीं है? नहीं। जबकि यहाँ पे आपके जो है कि मोहम्मदाबाद बिल्कुल पास में है, कस्बा है, जी। सीएससी भी आपके पास जी में जी। है, लेकिन कोई नहीं आया। नहीं, कोई नहीं आया। तो आपको क्या बीमारी? डेंगू, डेंगू? प्लेटें कम, बुखार, फीवर वगैरह ये सब है। आपके घर में कितने लोग बीमार हैं? 3 लोग बीमार। 3 लोग बीमार हैं। जी। कौन सा गाँव है? अम्बेडकर नगर तकीपुर मोहम्मदाबाद, थाना मोहम्मदाबाद, जिला फर्रुखाबाद। आप कब से बीमार हैं? हम सब बीमार हैं, 2-3 साल से हुई है, गंभीर हालत अभी भी। क्या परेशानी चल रही है? परेशानी क्या, ये सब सांस भी फूलती है, बुखार, डेंगू, मलेरिया, सारे किस्से आपके सामने। इलाज कहाँ करा रहे हैं? इलाज प्राइवेट पंडित हैं। कहाँ? प्राइवेट इलाज करा रहे हैं? जी सर। सरकार की तरफ से कोई टीम आई है स्वास्थ्य विभाग की तरफ से? जी सर, कोई भी टीम नहीं आई। कोई जांच, दवा? कोई दवा न कोई जांच। तो आप प्राइवेट इलाज करा रहे हैं? जी सर। कितना पैसा खर्च हो गया आपके इलाज में? पहला 1,20,000 पहुँच की गाड़ी। फिर आप इलाज कैसे करा पा रहे हैं? इलाज का करनिया, नथुनिया, खेत बार कांड है बहुत ज्यादा। अब सिर्फ कटोरा लेकर अपने रोज लेकर कमाए रोटी। ब्यूरो रिपोर्ट, तेजस खबर।